और भैया देख ही रहे हो आजकल कितना लगातार मैं वीडियो बनाई जा रहा हूँ। तो आप लोगों से एक निवेदन है कि अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और बेल आइकन का तो बटन बहुत ज़रूरी है दबाना। बेल आइकन का बटन जब तक दबाएंगे नहीं तब तक नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। तो आइए शुरू करते हैं। अब गियर के बारे में आज बात करेंगे कि ये गियर का काम कैसे होता है। ये बैरिंग के बारे में आज बताएंगे हम। सिर्फ ये बैरिंग, एक बैरिंग के टूटने मात्र से भाई इतनी गाड़ी में साउंड होते हैं जो साउंड सह नहीं सकता आदमी। तो इसके बारे में आज पूरी डिटेल हम बात करेंगे। बस ये बैरिंग ये वाला तो सही है। ये वाला सही है, वो खाली एक आगे की बैरिंग दिक्कत करी है। ये डाल दे इसे। डाल दो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। डाल दो ज़्यादा बेटर रहेगा, दोनों ही बैरिंग डल जाएंगे ना। मेन इसमें है पैंगा। ये तो है ही, ये तो बहुत बुरी आवाज़ कर रहा है। ये घर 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 करता है। क्लच दबाओ तो ये साइलेंट हो जाता है। इसमें और इसमें दो बीच में जो है ना इतने लंबे लंबे छर्रे हैं वो डालने पड़ेंगे, एक इसमें और एक इसमें, दोनों में, ताकि कोई भी डिस्टर्बिंग गियर ना लगे। अब ये कंप्लीट हो गया और इसमें एक में जो है बीच में रहेगा ताकि कोई भी एक्स्ट्रा गियर ना लगे, एक ही गियर लगेगा। अब ये यहाँ पे ये बीच में अब इसको सेट करो। बस बस देखो इसमें गोली, हाँ ठीक है, इसमें भी लग रहा है, उसमें भी लग रहा है और इसमें भी लग रहा है, ये दोनों में लग रहा है। आ रही है सही। इसमें बस इसको पिन पेच कर दे। अरे यही ले लो, इससे कर दो, एक मिनट सीधा करो। ठीक है, अंदर है ना। हाँ। इसको भी बाहर कर दो। और बीच वाला ये रोड, चलो इसको नहीं, चलन दे बस आ गया। हाँ बस ठीक है ना? ठीक है। हाँ, अब वो लगाओ। हाँ, अब तीसरा रोड दियो यार। तीसरी वाली है। अब तीसरा रोड को ऐसे, ये दोनों को न्यूट्रल के स्थिति में रह गए, बस ठीक है। हो गया। हाँ, दो बैक गियर कराई लग जाएगी। ठीक है। हाँ। ये तीनों गियर हो वो गए। लो बैक गियर करा। ये लगा, इसे लगा देंगे। एक प्लास्टिक का होगा इसमें, और प्लास्टिक का कौन सा? इसके नीचे गुटका। हाँ, ये गुटका होगा। गियर इसमें गुटका है क्या? ये प्लास्टिक का ऊपर हो, इसमें ऊपर है, ऊपर होता है इसमें, जिससे ऊपर ना। हाँ उसमें भी ऊपर ही है। इसमें लगाओ। ठीक है, बस ठीक है। ये बोल्ट के सामने रहेगा, ऐसे घुमा लो ना इधर। ला चेंजर चलन दे। ऐसे इसमें दिखा, इसमें दिखाओ। इसमें करो डालो। ये इसमें बैठ गया, और ये हाथ हटाओ इमरान भाई, बस। और ये बीच में ये, अरे इसमें ये बस इसमें डलेगा ये, बस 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 बस। हाँ, छोड़ो, इसे छोड़ो, एक भाई। ये हाँ ठीक है। ठीक। अब ये बोल्ट लगाओ। बोल्ट, ये दे दोनों। हाँ ये
दिखा 12 गोल पकड़ो गियर। बस बस बार बार चेक करना पड़ता है ताकि कोई चीज लूज ना रहे। ये सारी फिटिंग निकाल बाहर, जरा ऑयल को निकाल। मेन होता है यहीं की सेटिंग होती है यहाँ की। ये बस यहाँ चेंजर लगाना, इसको सेट करना बस। और ये ऊपर की चीजें ध्यान रखना पड़ता है। 1 2 और 3, तीनों के कट इधर सामने होने चाहिए। अब हम इसको फिक्स कर देंगे। इस पिन को फिक्स करो। पिन लो, ये वाला पिन, ये वाला पिन। कभी आता है बस ये कंप्लीट क्लियर हो गया पूरा। अभी लगाओ हांडी लिया भाई, हांडी दूसरा वाला हांडी दे। इसकी कहाँ है वो लगाओ। इसकी कहाँ चुम्बक सी हो, चुम्बक कहाँ है रे? यहाँ की बस हांडी लिया हो। बोर्ड लगा। बस इतना ही ध्यान देना होता है। चेंजर फिट करना, काउंटर और उसके सपोर्ट वाले मेन जो है, ये दोनों फिट करके डिफरेंशियल एक साथ में रखना पड़ता है। भाई इतना ही करना पड़ता है। और बाकी नाइट में ही कर रहे हैं, क्या करें, दिन भर सामान लाने में ज्यादा टाइम लग गया। और अब ये गियर तो देखो पीछे है पूरा कंप्लीट, दूसरा गियर ये दूसरे गाड़ी का है। ये जेन स्टीलियो वैगनार केसरीज का है। तो इसका भी कल दूंगा मैं, इसका भी वीडियो। इसका देखो कब तक कंप्लीट हो जाए। तो लगा लेते हैं। अब उसके बाद से हांडी रखते हैं। अब इसको जो है ना, इस बोल्ट के सामने रख के तब लगाना है कंप्लीट। ठीक है, हाँ चलो लगाओ। तो देख रहा हूँ पिन का सेंटर देखो, इस वाले पिन का। बस बस बटन भी है क्या इसमें? ला बस सबसे पहले लाओ ये स्प्रिंग डालो, छर्रे डालो ऊपर उठा के। चलो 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 बोल्ट लगाओ। इसको टाइट ही कर लो, लगे हाथ पे। हाँ, 1 मिनट पहले चेक करेंगे सही लगा है। नहीं, तीनों लगाना पड़ेगा। हाँ, तीनों ही लग जाएगा। इसका सेंटर कहाँ है? पिन पेच कर दे रे, पिन पेच कर दे। चलो इसका भी सेंटर आ गया। ओके, चलो लगा दिए तीनों। चलो टाइट कर लो फुल। ये ऊपर करके टाइट किए ना, ये वाला। चलो अब लगा के देखो, लगा के देखो, लगे लगे वो बस बस। चलो गियर लगाइए, वहां से गियर खे पहले देखो। ठीक है, हाँ ठीक है। चलो न्यूट्रल करो।
गियर में बस ठीक है। चलो वो खींच दिया तुमने अपना? हाँ ये खींचो इसे, याद ना रखो, बस पकड़ रहे, गियर पकड़। चलो जी, ये हो गया। खींच फटाफट सारे। गरारी है पहले, सबसे पहले छोटा वाला गरारी ये नीचे जाएगा, ठीक है। दूसरा गरारी दो जी, गोली डलेगी इसमें, ठीक है। अब गराई तो डाल दो इसमें, रख दो बस। ये हो गया, एक बार लगा कर ये कट। नीचे वाला लग रहा है, नीचे वाला लगा। इसको ठोको, है ना? अभी ठोको, इसे ठोकते जाओ फोर्क को। ठीक है। ये स्कूटी की भी सर्विस करते हैं कि कार की करते हैं? नहीं कार की होती है, कोई सी भी कार। कोई सी भी गाड़ी। चलो स्कूटी का मैं जो 1 नंबर का आगे। हाँ हथौड़ी का है, हथौड़ी लो। चलो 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 चलो, बस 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 बस। वो लगाओ ऊपर पहले वार से लगाएगा जब डालोगे। वो हथौड़ी रखिए रे। ठीक है। थोड़ा फैला के डालना था इसे। कौन से तार को? देखिए इसमें कट में खांचे में सही है ना? हाँ वो तो खांचे में सही आ रहा है बोलो। चलो पहले खींच लो इसे, अब इसे खींच लो। चलो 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 देखो, मैं कह रहा हूँ बहुत मोटा लगा है। निकालो और इसको साफ भी करो एक एक करके। वो कपड़ा ही गला हुआ है, कपड़ा ही दबाना पड़ता। हाँ चलो पकड़ो। देखो भाई, ऐसे ये रोड वेल्डिंग करके हमने जो ना टामी बहुत तोड़ रखी है, इसलिए ये देखो XUV का, सुमो का, ये सब खोलने के लिए ये रोड में बना रखी है स्पेशल, क्योंकि एक्सल खोलने में जो है ना बहुत सारी टूट जाती हैं, इसलिए अब एक बार जो है ना प्रॉपर आप घुमा के चेक कर लेना और इस दोनों को नटों को ये लॉक कर देना यहाँ से। 6 नहीं लिया भाई, 6 नहीं लिया। अब इसको वीडियो पुश कर दे। अब ये कम्प्लीटली लॉक हो जा रही है ऊपर के नट। बस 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 लाओ। पहले वैसे मारो, बस घुमा रे गरारी, घुमा घुमाओ घुमाओ घुमाओ, बस बस। पहले ऐसे मार के हैं, ऊपर ऊपर थोड़ा, चलो मार लो बस। ये हो गई कंप्लीट लॉक। और पता नहीं लोगों को भी पसंद आएगा कि नहीं, गियर का मेरा पहला वीडियो है तो अब पता नहीं आप लोगों को कैसा लगेगा ये वीडियो। देखते हैं, गियर का मेरा पहला वीडियो था। और एक और गियर पीछे रखा हुआ है, उसका भी मैं कल ही हो सके तो वीडियो दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है दिखाने की। अब कंप्लीट कटोरा लगा देते हैं। अब लॉक कर दे, यही रोक दे अभी। अब ये हो गया कंप्लीट। अब ये लग गया कटोरा इसका। ये फाइनल कटोरा फिट हो गया। अब साफ कर लेते हैं ऊपर से। अब बोल्ट कसो। और एक बैक गियर का स्विच लगाने के लिए जो ना इसके अंदर गोली लगेगी,
वो मैं लगा देता हूँ। गोली कहाँ है इमरान भाई? लाओ गोली भी दे दो। हैं? इसमें दे स्विच कहाँ है रे? बैगर का स्विच इसमें ही रखा था। ये 2 बोल्ट कहाँ पे है? हैं? 2 बोल्ट कौन से 2 वोल्ट? ये डिब्बे में। लाओ दे स्विच दे। दे स्विच वो दे। पता नहीं क्या। इधर आ जा। ये पत्ती यहाँ होगी। 2 वायरिंग कहाँ है इसके जो चेंज किए? पत्ती यहाँ की होगी। लगाओ लाओ, स्विच लगाओ पहले। अब ये गोली डाल दिया इसके अंदर, अब ये स्विच कस जाएगा। ये गोली डालने के बाद ये स्विच। इमरान भी 2 वायरिंग देना जरा, दोनों वायरिंग जो चेंज हुआ है कहाँ रखे हो? एक बार दे दो दोनों वायरिंग। ये मैं वीडियो फाइनल कर दूं। इसे हल्का टाइट करो। लो इसे लो। नीचे से है, ऊपर से है? नीचे से है, ऊपर से होगा ये। क्या यहाँ से होगा? हाँ ऊपर से होगा। इधर दिखाया ऊपर कर मेरे पास। अरे इधर दिखा दे मेरी तरफ। हाँ अरे वो बैठ के ही अब सीधा ऐसे मोबाइल को। हाँ आ रहा है तुम्हारा? हाँ। ये दोनों बैरिंग चेंज हुआ है। सिर्फ मेन का जो है ऊपर का और नीचे का, ये दोनों बैरिंग से गड़गड़ की आवाज आती थी। कलर दबाते थे आवाज बंद हो जाती थी। अब बहुत बुरा आवाज कर रहा था ये बैरिंग, और चलने में तो पूछो ही मत ना कितना आवाज था। और ये वीडियो गियर का हमारा फाइनल हो गया। बस फिटिंग का इंस्टॉलेशन का वीडियो मैंने बनाया है, और देखो आप लोगों को पसंद आता है कि नहीं आता है। तो ये सिर्फ 2 बैरिंग है जिन्होंने गियर खोलने के लिए मजबूर किया है। ये 2 बैरिंग मेन के हैं, दोनों बैरिंग ऊपर और नीचे के बस। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और भी सारे वीडियो हैं उसमें। तो ये 2 बैरिंग की वजह से इतनी सारी प्रॉब्लम थी। अभी गियर फिटिंग का पूरा आपको दिखाई दिया मैंने प्रोसेस। सिर्फ ये 2 बैरिंग चेंज की वजह से इतनी सारी प्रॉब्लम थी। ओके थैंक यू, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में भैया लोग। और देख रहे हो अभी नाइट चल रहा, मुझे लग रहा है कितना पता नहीं 11 बज रहा होगा या 11:30, क्योंकि मेरे पास काम इतना ज्यादा है इसलिए नाइट में भी काम करना पड़ रहा है। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद आपका।